दोस्तों क्या इन दो अनार से निकलने वाली आग इस ताले को खोल पाएगी? तो चलो दोस्तों एक्सपेरिमेंट करके देखते हैं। तो सबसे पहले इस ताले के सामने दो अनार इस तरह रख लेंगे। दोस्तों अब आने वाले इस अनार में आग। दोस्तों ये क्या हुआ, इन अनारों की आग खत्म हो गई मगर ताले का कुछ नहीं हुआ। दोस्तों ऐसी मजेदार वीडियो देखने के लिए वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब।